गुड मॉर्निंग गाइज, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। एक आइडिया स्टूडेंट हूँ और मेरा ट्रेड वेल्डर है। तो सुबह सुबह घर से निकलने के बाद मैं आ गया सीधा स्टेशन और हमारी ट्रेन भी आ गई और मैं सीधा ट्रेन में चढ़ गया। लेकिन भाई यहाँ पे भीड़ काफी ज्यादा थी ट्रेन में। बाद मैं सीतामढ़ी स्टेशन उतर गया और आ गया सीधा अपने कॉलेज में। थोड़ा सा पढ़ाई लिखाई करने के बाद हम लोगों ने लंच किया वर्कशॉप में आके। फिर हम लोग लग गए काम पे। इधर से हमने छोटे छोटे पीस काटे मेटल के। फिर मैं लग गया वेल्डिंग करने। अगर आप लोग भी वेल्डिंग करते हो तो काफी सावधानी से करना। देखो मैंने कितने अच्छे से सारे चीज को फिनिशिंग दे दी है और भाई मैंने इतने सारे जॉब बना दिए हैं 3-4 लोग मिलके। थोड़ा सा काम करने के बाद हमें मिल जाती है छुट्टी। यह स्टेशन पे आते ही हमारी गाड़ी खुल जाती है। और भाई बाहर आप लोग व्यू देख ही सकते हो कितनी अच्छी आ रही है। मेरे को हर दिन आते आते घर पे शाम हो जाती है। फिर मैं उतर गया अपने स्टेशन पे और यहाँ से ऑटो पकड़ा और भाई सीधा अपने घर आ गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए